तुम 6 मिलकर शायद मुझे मार सको, मगर एक बात सुन लो, जिस आदमी ने मेरी तरफ पहला कदम बढ़ाया, मुझ पर पहला हाथ उठाया, मां कसम मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, मैं उसकी जान ले लूंगा। अब ये फैसला तुम लोग आपस में कर लो, मैं यहीं ठहरता हूं।